क्या आप भी सुबह उठते ही लगातार 10 से 15 बार छींकते हैं? तो अगली बात ध्यान से सुनिए। लेकिन अगर ये हर सुबह होता है, तो हो सकता है आपका शरीर किसी खास चीज पर रिएक्ट कर रहा हो। घर की धूल, बिस्तर में मौजूद डस्ट माइट्स, पॉलन या दूसरे एनवायरमेंटल ट्रिगर्स इसकी वजह हो सकते हैं। इसे एलर्जिक राइनाइटिस भी कहा जा सकता है। खास बात यह है कि सिर्फ छींक रोकना काफी नहीं, ये समझना भी जरूरी है कि छींक शुरू किस वजह से होती है। इसलिए अगली बार सुबह छींक आए, सिर्फ दवा लेने के बजाय अपने ट्रिगर्स पर भी ध्यान दीजिए।